सबसे पहले लेंगे मिक्सिंग जार, उसमें डालेंगे क्रश किया हुआ अदरक, फिर रफ चॉप किए हुए टमाटर, इसके बाद 20 से 25 लहसुन की कलियां, करी पत्ता, हरी मिर्च, काला नमक, 1 चम्मच, आधी चम्मच से ज़्यादा काली मिर्च पाउडर, थोड़ा सा चाट मसाला, 1 चम्मच वाइट सॉल्ट, थोड़ा सा गरम मसाला, 1 चम्मच धनिया पाउडर, हींग का पानी, इमली की प्योरी, लाल मिर्च, कश्मीरी मिर्च लगभग 1 चम्मच, 2 रफ चॉप ओनियन, और ये हम इसको पीसेंगे। ये हमारी चटनी अब तैयार है।